ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ। ਮੈਂ ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਅਵਧੇਸ਼ ਪਾਂਡੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਹੈ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਡਾਕਟਰ ਅਵਧੇਸ਼ ਪਾਂਡੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸ ਗੱਲ ਲਈ ਡਾਕਟਰ ਅਵਧੇਸ਼ ਪਾਂਡੇ ਨੂੰ ਲੋਕੀ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਹਰ ਵਾਰ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਆਈਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਹਰ ਵਾਰ ਇੱਕ ਵੱਖਰੇ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਦੇ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਾ ਚੁਣਿਆ ਉਸ ਵਿਸ਼ੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਪੀੜਿਤ ਹੈ, ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਅਵਧੇਸ਼ ਪਾਂਡੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਵੇ ਨਾਲ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਆਸਾਨ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਗੇ, ਤੇ ਆਸਾਨ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪਬਲਿਕ ਤੱਕ ਉਹ ਉਪਾਅ ਦੱਸਣਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਉਸ ਸਮੱਸਿਆ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਭੀ ਦਰਸ਼ਕੋ ਵੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਲੀਕੀ ਗੱਟ ਔਰ ਆਟੋ ਇਮਿਊਨ ਡਿਸਆਰਡਰ ਬੋਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰੀਏ ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਲੀਕੀ ਗੱਟ ਜਾਂ ਆਟੋ ਇਮਿਊਨ ਡਿਸਆਰਡਰ? ਦੋਨੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਪਰਿਆਇਵਾਚੀ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਇਹ। ਪਰਿਆਇਵਾਚੀ ਸ਼ਬਦ ਕਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਦੇ ਸਿਨੋਨਿਮਸ, ਇੱਕ ਹੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਇਸਕੇ ਲਈ ਪਹਿਲੇ ਸਮਝਣਾ ਪੜੇਗਾ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ। ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਬੋਡੀ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਾਰ ਫਿਰ ਰਿਪੀਟ ਕਰੂੰਗਾ, ਆਪਕੇ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਮੈਂ ਮੈਨੇ ਰਿਪੀਟ ਕੀਆ ਹੈ ਯੇ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਕਹੀਂ ਨਾ ਮੰਦਿਰ ਮੈਂ ਹੈ, ਨਾ ਮਸਜਿਦ ਮੈਂ ਹੈ, ਨਾ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਮੈਂ ਹੈ, ਨਾ ਚਰਚ ਮੈਂ ਹੈ। ਅਗਰ ਭਗਵਾਨ ਕਹੀਂ ਹੈ ਤੋ ਆਪਕੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਆਪ ਬਾਹਰ ਕਹਾਂ ਢੂੰਢ ਰਹੇ ਹੋ। ਅੰਦਰ ਕੇ ਭਗਵਾਨ ਕੋ ਸਾਧ ਲੋ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਠੀਕ ਚਲੇਗੀ। ਅੰਦਰ ਕੇ ਭਗਵਾਨ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ, ਔਰ ਵੋ ਜੋ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਅਗਰ ਆਪਸੇ ਖੁਦ ਹੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਸੀ ਕੋ ਆਟੋ ਇਮਿਊਨ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਕਹਤੇ ਹੈ। ਆਪਕਾ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਆਪਕੋ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਨੇ ਕੀ ਬਜਾਏ ਆਪਕੇ ਕਿਸੀ ਨਾ ਕਿਸੀ ਅੰਗ ਕੋ ਡਿਸਟਰੋਏ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ। ਤੋ ਆਪਨੇ ਕੁਛ ਤੋ ਐਸਾ ਕੀਆ ਹੋਗਾ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਕੇ ਸਾਥ। ਇਸ ਲਈ ਪਹਿਲੇ ਸਮਝਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਕਹਾਂ ਕਹਾਂ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ 5% ਸਕਿਨ ਮੇ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, 5% ਆਪਕੇ ਮਾਊਥ ਔਰ ਲੰਗਸ ਮੇ ਹੋਤਾ ਹੈ, 5% ਅਦਰ ਬੋਡੀ ਪਾਰਟਸ ਮੇ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਔਰ 80% ਮਤਲਬ ਆਪ ਸਮਝ ਲੇ 10% ਸਕਿਨ ਮੇ ਹੋਤਾ ਹੈ, 10% ਬਾਕੀ ਮਾਊਥ ਐਂਡ ਟੌਨਸਿਲਸ ਔਰ ਯੇ ਸਭ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਕੇ ਪਾਰਟ ਹੈ। ਔਰ ਲੰਗਸ ਮੇ ਵੀ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਕਾ ਰੋਲ ਹੈ। ਤੋ 10-20% ਮੈਂ ਮਾਨ ਕੇ ਚਲਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਯੇ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਬਾਕੀ 80% ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਆਪਕੇ ਗੈਸਟ੍ਰੋ ਇੰਟੈਸਟੀਨਲ ਟ੍ਰੈਕਟ ਮੇ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਯਾਨੀ ਫੂਡ ਪਾਈਪ ਮੇ, ਜਿਸਕੋ ਹਮ ਬੋਲ ਸਕਤੇ ਹੈਂ, ਫੂਡ ਪਾਈਪ ਸੇ ਲੇ ਕੇ ਐਨਸ ਤੱਕ, ਯਹਾਂ ਸੇ ਲੇ ਕੇ ਪੀਛੇ ਤੱਕ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ 80% ਯਹੀਂ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਆਪਕੋ ਯਾਦ ਹੋਗਾ ਏਕ ਮਿਲਕ ਕਾ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਆਤਾ ਥਾ ਜੋ ਸ਼ਿਲਪਾ ਸ਼ੇਟੀ ਕਰਤੀ ਥੀ। ਸ਼ਿਲਪਾ ਸ਼ੇਟੀ ਨੇ ਯੇ ਵੋ ਏਕ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਥਾ ਕਿ 80% ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਤੋ ਇੰਟੈਸਟਾਈਨਸ ਕਾ ਖਿਆਲ ਯੇ ਮਿਲਕ ਰੱਖਤੀ ਹੈ, ਤੋ ਵੋ ਜੋ ਦੂਸਰਾ ਥਾ ਵੋ ਬੋਲਤਾ ਹੈ ਇੰਟੈਸਟਾਈਨ ਮੇ ਕੌਨ ਇੰਟਰਸਟਿਡ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਵਰਡਸ ਕੋ ਰਾਈਮ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਤਾਂ ਕਿ ਐਡ ਚੱਲ ਪੜੇ, ਉਸਕਾ ਕੋਈ ਮਿਲਕ ਕਾ ਐਡ ਥਾ। ਤੋ ਵੋ ਏਕ ਇੰਡੀਕੇਸ਼ਨ ਥਾ ਕਿ 80% ਆਫ ਯੋਰ ਇਮਿਊਨ ਸਿਸਟਮ ਇਜ਼ ਇਨ ਯੋਰ ਗਟ। ਤੋ ਆਪ ਯੇ ਦੇਖੀਏ, ਜੋ ਲੋਕ ਬੋਲਤੇ ਹੈ ਨਾ, ਜੈਸਾ ਅੰਨ ਵੈਸਾ ਮਨ, ਜੈਸਾ ਅੰਨ ਵੈਸੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ, ਜੈਸਾ ਅੰਨ ਵੈਸਾ ਮਨ, ਜੈਸਾ ਅੰਨ ਵੈਸੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ। ਔਰ ਇਸੀ ਲਈ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਕੋ ਬੋਲਤਾ ਹੂੰ, ਮੇਰੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਕੋ, ਕਿ ਅਗਰ ਜ਼ੁਬਾਨ ਪੇ ਲਗਾਮ ਹੈ ਤੋ ਤੀਨ ਲੋਗੋ ਸੇ ਵਾਸਤਾ ਕਭੀ ਨਹੀਂ ਪੜੇਗਾ ਆਪਕਾ। ਜ਼ੁਬਾਨ ਪੇ ਲਗਾਮ ਅਗਰ ਖਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹੈ ਤੋ ਡਾਕਟਰ ਸੇ ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ ਪੜੇਗਾ, ਅਗਰ ਬੋਲਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹੈ ਤੋ ਪੁਲਿਸ ਔਰ ਵਕੀਲ ਸੇ ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ ਪੜੇਗਾ, ਔਰ ਇਨ ਤੀਨੋ ਸੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ ਵਾਸਤਾ ਨਾ ਹੀ ਪੜੇ ਤੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਹੈ।
तो अगर हम इसके लिए जुबान पे लगाम रख लें कि हमारे अंदर क्या जा रहा है, अगर इस पे लगाम रखें तो ऑटो इम्यून डिजीज नहीं है, और अगर है तो वो ठीक हो जाएगी, 100% क्योर हो जाएगी। मॉडर्न मेडिसिन के लिए ऑटो इम्यून डिजीज क्योरेबल डिजीज नहीं है, इसलिए बहुत ज्यादा तवज्जो नहीं देते हैं उसको। जैसे हम सिर्फ नाम चेंज करते हैं। आप देखिए होता क्या है, कोई इंसल्टिंग चीज हमने खा लिया या स्किन पे लगा लिया, जो हम ये जो क्रीम्स लगाते हैं और ये लगाते हैं, मान लीजिए कोई इंसल्टिंग चीज है, तो वो इंसल्टिंग चीज एक एंटीजेन का काम करती है। एंटीजेन मतलब जहर, समझ लीजिए आप, जहर का काम करती है। तो बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म इमीडिएटली सामने आ जाता है और एंटीबॉडी इसके अगेंस्ट में बना देता है। ये एंटीजेन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स को इम्यून कॉम्प्लेक्स कहते हैं, और ये इम्यून कॉम्प्लेक्स जहां जहां जाके डिपॉजिट हो जाता है, हम वहां वहां डिफरेंट डिफरेंट नाम देते हैं। अगर थायराइड में हो गया तो हम हैशिमोटोस थायराइडाइटिस बोलते हैं, यही इम्यून कॉम्प्लेक्स अगर लंग्स में हो गया तो हम ब्रोंकियल अस्थमा बोलते हैं, यही इम्यून कॉम्प्लेक्स अगर जॉइंट्स में हो गया तो हम रिमेटॉइड आर्थराइटिस बोलते हैं, यही इम्यून कॉम्प्लेक्स अगर ब्रेन में हो गया तो इसको बोलते हैं मल्टीपल स्क्लेरोसिस। हम सिर्फ नाम चेंज करते हैं इंग्लिश में, बेसिक डिजाइन ऑफ द डिजीज इज द सेम। इसलिए अगर ये चीज समझ में आ गई कि इंसल्टिंग फैक्टर क्या है, उस इंसल्टिंग फैक्टर को निकाल दीजिए, डिजीज ठीक हो जाएगी। जी, बॉडी के पास हीलिंग पावर्स हैं, वो ठीक कर लेगी डिजीज को। लेकिन हमें वो इंसल्टिंग फैक्टर भी रखना है और दवा भी खानी है और ठीक भी रहना है, ये तीनों चीजें एक साथ एक पेज पे नहीं आ सकती। लोगों का प्रॉब्लम क्या है, एक तो ये आइडेंटिफाई करना जरूरी है कि ये एंटीजन कौन है, कौन सा इंसल्ट बॉडी को हम कर रहे हैं खाने के रूप में या कुछ लगाने के रूप में या किसी भी रूप में, इंसल्टिंग फैक्टर क्या है, उसके अगेंस्ट में जो एंटीबॉडी ये बन रहा है, अगर इंसल्टिंग फैक्टर निकाल दें तो वो डिजीज ठीक हो जाएगी। बॉडी हैज गॉट हीलिंग कैपेबिलिटीज, वो हील कर लेगी अपने आप को। प्रॉब्लम क्या है कि हमें इंसल्टिंग फैक्टर भी रखना है, अगर ये किसी को वीट एलर्जी है उसको रोटी भी खाना है, रोटी के साथ दवा भी खानी है, दवा के साथ ठीक भी रहना है, ये तीनों चीजें एक ही पेज पे नहीं आ सकती। तो ज्यादातर क्या होता है ना कि वो एंटीजेन जो जहर है उसको आइडेंटिफाई करना जरूरी है। इस जहर को आइडेंटिफाई करेंगे और निकाल देंगे, चाहे वो हम लगाने के लिए यूज कर रहे हैं चाहे खाने के लिए यूज कर रहे हैं। अगर उसको निकाल देंगे, नहीं यूज करेंगे, तो एंटीबॉडी नहीं बनेंगे, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स नहीं बनेंगे, और जितना डैमेज हो चुका है ऑर्गन वो बॉडी वापस रीजनरेट कर लेगी। लेकिन हमारा प्रॉब्लम क्या है, मान लीजिए किसी को वीट एलर्जी है, उसको रोटी भी खानी है, रोटी के साथ दवा भी खानी है और दवा के साथ ठीक भी रहना, ये तीनों एक पेज पे नहीं आ सकते हैं। तो ये समझने वाली बात है कि एलर्जी कोई भी हो, एलर्जी का हम टेस्ट कर लेते हैं कि ये एलर्जी वो एलर्जी है, ये 10 तरह के टेस्ट है। एलर्जी कोई भी हो, चाहे वो स्किन एलर्जी हो, चाहे वो गैस्ट्रिक एलर्जी हो, चाहे वो कोई भी एलर्जी हो, इट्स एन ऑटो इम्यून डिजीज स्ट्रेट। बिल्कुल, अगर ऑटो इम्यून डिजीज आप ठीक कर लें तो वो एलर्जी भी ठीक हो जाएगी, वो क्रीम लगाने से एलर्जी कभी ठीक नहीं होगी। किसी को सोरियासिस है मान लीजिए, ऑटो इम्यून डिजीज है वो, आप जिंदगी भर क्रीम लगाते रहिए कभी ठीक नहीं होगा वो, आप ये क्रीम नहीं वो क्रीम अमेरिका से मंगवा लीजिए, इंग्लैंड से मंगवा लीजिए, घूमते रहिए आप, नहीं ठीक होगा। अगर उसको ठीक करना है तो ऑटो इम्यून डिजीज ठीक करिए, वो अपने आप चला जाएगा, बॉडी अपने आप रिपेयर कर लेगी, कोई बाहर के दवा की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये प्रॉब्लम है। ऑटो इम्यून डिजीज का जो स्पेक्ट्रम है, फ्रॉम सिंपल एलर्जी, लोग बोलते हैं ना मुझे एलर्जी है,
कभी कभी लोग बोलते हैं कि मुझे इस बंदे से एलर्जी है, वो भी ऑटो इम्यून कंडीशन है। दैट मींस आप अपने इम्यून सिस्टम को ही गाली दे रहे हैं, आप अपने अंदर बैठे भगवान को गाली दे रहे हैं। इसीलिए वसुदेव इस फिलॉसफी में, इसीलिए हम भारत के लोग हैं, वसुधैव कुटुंबकम, सभी हमारे भाई हैं। हम जब तक इस स्थिति में नहीं आएंगे तब तक हम परफेक्ट हेल्थ में नहीं रहेंगे। एनीवेज, तो जो भी इंसल्टिंग फूड है या जो भी एलर्जेन कहते हैं उसको, जो एलर्जी पैदा करता है उसको एलर्जेन कहते हैं। तो एलर्जेन चाहे जो भी हो उसको आइडेंटिफाई करके निकालना जरूरी है। नाउ जो द होल स्पेक्ट्रम ऑफ दिस ऑटो इम्यून डिजीज, इसमें आप एक चीज नोटिस करेंगे कि सबसे ज्यादा पावरफुल है इम्यून सिस्टम, क्योंकि वही आपके बॉडी के अगेंस्ट में काम कर रहा है। आप एक बात सोचिए, कोरोना में वायरस से कितने लोगों का डेथ हुआ है? एक भी नहीं। तो डेथ कैसे हुआ? बॉडी का इम्यून सिस्टम ने मार दिया, मतलब इम्यून सिस्टम को हमने इतना ओवरवेल्म कर, साइटोकाइन स्टॉर्म कहते हैं उसको, साइटोकाइन स्टॉर्म गया, ओबेसिटी के चलते आया, डायबिटीज के चलते आया, जो भी आया, फाइनल आउटकम क्या था? ऑटो इम्यून सिस्टम, अपना इम्यून सिस्टम ने ही मार दिया पेशेंट को। वायरस के चलते ट्रिगर हुआ, लेकिन इम्यून सिस्टम वायरस को मारने के लिए आया था, हमने ऐसा ओवरवेल्म कर दिया उसको कि बंदे को ही मार दिया उसने। तो हमें यह बात समझना पड़ेगा कि इम्यून सिस्टम कितना जरूरी है। फ्रॉम इन्फेक्शन टू कैंसर कोई भी चीज फाइट करता है इम्यून सिस्टम को सही। इसलिए मैं आपको बोल रहा था कि आप दूसरों से प्यार करें, उनसे नफरत ना करें। उनसे जैसे ही आप नफरत करते हैं आपका इम्यून सिस्टम आपके अगेंस्ट में जाने लगता है कि नहीं, हम तो ऐसे है नहीं। आप नफरत नहीं कर सकते हैं, आप कोई वाद विवाद कर सकते हैं। हमारा देश वाद विवाद का देश है। अगर कोई विवाद है तो आप विवाद करिए मुझसे, आप कोई मंच पे आइए और विवाद करिए मुझसे। डिबेट का देश है ये, हम विवाद में रहे हैं और विवाद से आदमी बहुत कुछ सीखता भी है, लेकिन हम दुश्मन बन जाते हैं। प्रॉब्लम ये है कि जैसे ही आपने किसी को दुश्मन बना लिया आपका इम्यून सिस्टम इमीडिएटली बैठ गया। आप देखिए, इसीलिए ये कहते हैं कि भगवान है इसके अंदर। तो डॉक्टर साहब ये बताइए कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जो है या लीकी गट है, ये मतलब किस तरह से बॉडी के अंदर क्या रिएक्शंस होते हैं, कैसे अंदर अंदर उसका सिस्टम कैसे गड़बड़ाता कैसे है? मतलब मान लो किसी प्रोटीन से होता है, किसी वायरस से होता है, किस चीज से होता है जिससे वो अंदर जो है गड़बड़ा कर ऑटो इम्यून जो हमारा इम्यून है हम ही को डिस्ट्रॉय कर देता है? ज्यादातर आप सरप्राइज होंगे, ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंटेलिजेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ज्यादातर लोग जिनको एलर्जी है वो ये ढूंढते हैं कि पॉलन से है, इससे उससे है। और मैं देखता हूं भारत में पॉलन से एलर्जी वाले लोग बड़े घूम रहे हैं। मैं एक्चुअली ये कभी पूछना भी चाहता हूं कि भारत में पॉलन तो नहीं है? जस्ट बिकॉज दैट टेस्ट हैज कम ये पॉजिटिव, वी कांट बी स्टूपिड। We don't have pollen here. Pollen North Pole में होता है, North Polar region, Canada में संभव है, भारत में pollen नहीं। थोड़ा सा pollen public को बता दीजिए। नहीं, मैं एक example के तौर पे बता रहा हूँ कि ये जो जितने भी tests हैं allergy के लिए, allergy एक ही चीज है, चाहे वो जिस चीज से उसको रोक लीजिए तो allergy नहीं होगी। मैं आपको बता देता हूँ, 80% तो हमने आइडेंटिफाई कर लिया है, 20% अभी तक आइडेंटिफाइड नहीं है कि किस चीज के चलते एलर्जी होता है। लेकिन 80% तो आइडेंटिफाइड है। आप अगर एनिमल्स एंड एनिमल प्रोडक्ट्स, जब मैं एनिमल प्रोडक्ट्स बोलता हूं तो दूध दही घी पनीर भी आ गया इसमें, डिब्बा बंद प्रोडक्ट भी आ गए, दूध दही घी पनीर मांस मछली अंडा मुर्गी बंद। बंद मतलब बंद, छूना भी पाप है। जब तक इस स्थिति में नहीं आएंगे हम, तब तक ऑटो इम्यून डिजीज होते रहेंगे। आप वैसे भी फिलोसॉफिकली भी देखिए ना, उस खाने में किसी की आह लगी है, माँ दूध दे रही है अपने बच्चे के लिए,
आपने माँ को बेवकूफ बना के उसके बच्चे को पहले दिखाया, फिर उसको हटा लिया, माँ ने अपनी ममता छोड़ी, आपने उसके बच्चे को हटा दिया, दूध निकाल लिया उसका और पी रहे हैं, आपको क्या लगता है उसकी हाय नहीं लगेगी? एक सोचने जैसी बात। तो बात यह है कि अब मैं जैसे ही ये बातें बोलता हूं, कुछ लोग उठ खड़े होते हैं कि भाई हम तो बड़े हजारों सालों से पी रहे हैं। मैं ये बोलना चाहता हूं भाई, हम ना पीछे ना जाएं, क्योंकि ना आज वो गाय भैंसे हैं, ना आज वो दूध है। आज का दूध बहुत ही प्रदूषित दूध है, उसको ना लें तो ज्यादा अच्छा है। ऑल्टरनेटिव्स बहुत है। ये क्यों नहीं हो सकता है कि 20 बादाम आप खरीद के लाए, रात को भिंगा लिए और सुबह में उसको 1 लीटर पानी डाल के मिक्सी में चला दिया, दूध बन गया। आप वो दूध क्यों नहीं यूज कर सकते हैं? मेरे कहने का मतलब ये है कि ऑल्टरनेटिव्स हैं, हम देखना नहीं चाहते हैं उसके तरफ। एनीवे, तो एनिमल्स एंड एनिमल प्रोडक्ट्स बंद कर दिया जाए, और ग्लूटेन, तो 80% एलर्जेंस आपके बंद हो गए। देखिए बाकी 20% ही रह गया जो हम ट्राई कर रहे हैं, अभी साइंटिफिक खोज जारी है कि और क्या चीजें हैं, लेकिन ये तो कंफर्म चीजें हैं। अगर ये चीज अपने डाइट से निकाल लीजिए तो 80% पेशेंट्स ठीक हो सकते हैं बिना कोई दवा के। और मैं फिर से रिपीट करूंगा, क्योंकि हमारा मकसद क्या है, हम इस चैनल का मकसद ये होना चाहिए कि एक एक भारतीय जी तंदुरुस्त रहे। बिल्कुल, वो अगर तंदुरुस्त रहेगा तो देश आगे बढ़ेगा। वो अगर सिख है तो ना वो अपने बारे में कुछ अच्छा सोच सकता है, ना अपने परिवार के बारे में, ना देश के बारे में। बिल्कुल बिल्कुल। तो अगर हम देशभक्त हैं तो पहला चीज ये होना चाहिए कि हमारे लोग डिजीज फ्री रहें, अपना काम ठीक से करें। जो भी काम करते हैं, सरकार को टैक्स देते हैं, तो देश की उन्नति होती है, इसी में उन्नति होती है। इसलिए ये चीजें बड़ी सिंपल है, हमने उसको बहुत कॉम्प्लिकेट किया है। जी। हमें दूध भी पीना है, स्टीरोइड भी खाना है कि ऑटो इम्यून ना हो, उसके बाद हेल्दी भी रहना है। ये तीनों चीजें नहीं हो सकती है, नहीं हो सकती है। तो हमें ये बात समझनी पड़ेगी। तो एक बात बताइए, अभी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, मैं तो एक और बात जी एक और बात आपको रोक के बोलना चाहूंगा जी, हमारे पंजाब के दर्शकों के लिए। मैं जब शुरू शुरू पंजाब आ रहा था, ये करीब काफी साल पहले की बात है, तो मैं अपने मन में सोच के आ रहा था कि पंजाब तो हेल्दी स्टेट। आप यकीन करके चलिए, मैं आधे भारत में और आधी दुनिया में प्रैक्टिस करता हूं। पंजाब जितना सिख स्टेट हमने और दूसरा देखा नहीं है। यहाँ पर हर चीज की बहुत आयत है, खाने की पंजाब फूड बास्केट है। उस फूड पे क्वेश्चन उठना चाहिए। पंजाब व्हाइट रिवर, दूध का, दूध की नदियां बहती हैं पंजाब में। उस खाने पे क्वेश्चन होना चाहिए। पंजाब में हर घर में लोग दूध पीते हैं, हर घर में बीमार है। ये आपको एक ये घंटियां बजनी चाहिए। हर घर में लोग दूध पीते हैं, हर घर में बीमार है, और सब आके यही बोलते हैं, डॉक्टर साहब मैं तो नॉर्मल डाइट लेता हूं। अब क्या बोलेंगे आप उनको कि नॉर्मल क्या है? इसलिए ये बात समझनी जरूरी है। अगर हम ये चीजें अपने डाइट से निकाल दें तो हम स्वस्थ हो जाएंगे, और स्वस्थ हो जाएंगे तो सबके लिए प्रोडक्टिव हम रहेंगे। तो डॉक्टर साहब, आपने बोला कि एनिमल प्रोटीन या जो एनिमल फूड है वो हमें निकालना पड़ेगा, क्यों? मतलब क्या बॉडी के अंदर गया, उसने क्या किया, अंदर जाके क्या किया, दर्शकों को तभी ये बात समझ आएगी कि हमें क्यों नहीं खाना चाहिए। क्या मतलब बॉडी के अंदर गया साइंटिफिकली? बिल्कुल साइंटिफिकली। साइंटिफिकली क्या होता है, ये इतना ज्यादा हार्मोनली इंजेक्टेड एनिमल्स हैं, चाहे वो गाय हो, भैंस हो, चाहे वो पोल्ट्री हो, चाहे वो, ये हार्मोनली इंजेक्टेड है बहुत ज्यादा। और जब ये सिक होते हैं, इनको बहुत ज्यादा एंटीबायोटिक्स, आप सरप्राइज हो जाएंगे, 5% एंटीबायोटिक्स जो बनते हैं
वो मेडिकल साइंस में यूज होते हैं। 95% एंटीबायोटिक्स पोल्ट्री इंडस्ट्री में, ये सब में यूज होते हैं। तो जो फैक्ट्रीज बनाती हैं, 5% ह्यूमंस में यूज होता है, 95% जानवरों में यूज होता है। तो ऐसा कोई जानवर आप देखेंगे नहीं जहां पर इंसान की नजर पड़ गई है उसको एंटीबायोटिक से खराब कर दिया है उसने। तो चाहे वो कोई भी जानवर हो, तो ये लोग ऑलरेडी डिजीज्ड होते हैं। अब आप सोचिए कि कोई कोई भी डिजीज चीज आप खा रहे हैं। अब जैसे ग्लूटेन है, मैंने ग्लूटेन गेहूं की बात क्यों की, गेहूं ओरिजिनल रह नहीं गया है, ये सब जीएमओ है, जेनेटिकली मॉडिफाइड है ये, ताकि पैदावार ज्यादा हो। पैदावार ज्यादा हो सकता है, खाने की बहुतायत हो सकती है, लेकिन यही खाना आपको खा रहा है। तो हमें ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आप रोटी खा रहे हैं कि रोटी आपको खा रही है। जब तक आपको नहीं ये बात समझ में आएगी, तब तक हम ऐसे ही घूमते रहेंगे कि चलो ये डॉक्टर को पूछ लेते हैं, वो डॉक्टर को पूछ लेते हैं। आप दुनिया में घूमते रहिए, आप किसी डॉक्टर को पूछिए, मैं आपको बड़ी सिंपल टर्म्स में बता रहा हूं, अगर ये चीजें खाने से निकाल दी जाए और हम कुछ अल्टरनेटिव डाइट पे आ जाएं, और ज्यादातर हम ट्राई करें 50% हमारा खाना वो होना चाहिए जो जिसमें ऊपर वाले की आग लगी हो, मतलब धूप लगी हो, वो खाना अच्छे से धूप में पका है। जो इंसान की आग में पका है वो टेस्ट के लिए ठीक हो सकता है, न्यूट्रिशन के लिए ठीक नहीं है वो। हमें ये बात समझनी पड़ेगी। That means कि सोलर कुकर जो बेटर होगा? नहीं, आपने कुक ही क्यों करना है, ऊपर वाले ने कुक करके भेजा है आपके लिए। आप देखिए, आपने ठीक से देखा नहीं, आप सब्जियों को क्या करते हैं, चाकू से काटते हैं, आपके दांत क्या करते हैं, काटते हैं, आप उसमें मसाला मिक्स करते हैं, आपका सलाइवा मिक्स होता है, उसके बाद आप आग पे रखते हैं, पेट में आग लगी हुई है। अगर आपने कच्चा ही खा लिया होता, उसको काट भी दिया, सलाइवा से मिक्स भी कर दिया, अंदर में आग लगी हुई है, यहाँ पर खाना पक गया और पक के बॉडी को न्यूट्रिशन दिया। इसीलिए रॉ फूड्स जो है, प्री कुक्ड फूड्स, आपने बाहर कुक कर लिया, उसके बाद फिर कुक होगा ये पेट में, तो फिर रेजिड्यू बचेगा क्या? ये समझने वाली बात है। आपने आपने न्यूट्रिशन लेना है ना, न्यूट्रिशन का रेसिड्यू। इसीलिए मैं कुक्ड फूड को होपलेस फूड बोलता हूँ, क्योंकि उसमें से होप निकल जाता है। होप क्या है? H फॉर हॉर्मोन्स, O फॉर ऑक्सीजन, P फॉर फाइटोन्यूट्रिएंट्स, E फॉर एंजाइम्स। ये हीट करने से निकल गए, तो होप निकल गया तो होपलेस हो गया ना। जी, तो अब ये बताइए कि बॉडी के अंदर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कैसे, अलग अलग अंगों में कैसे आता है? जैसे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, बीमारी का नाम तो एक है, मतलब सिस्टम जो गड़बड़ाया वो तो एक गड़बड़ाया, फिर वो आर्थराइटिस कैसे बन गया, फिर वो एलर्जी कैसे बन गया, फिर वो यूट्रस में फाइब्रॉइड और सिस्ट कैसे बनाने लग गया, फिर वो कैंसर कैसे बन गया, फिर वो थायराइड कैसे बन गया, ये अलग अलग बीमारियों का रूप कैसे लेने लगता है? तो मैंने आपको शुरू में ही के क्वेश्चन का आंसर कर दिया, मैं फिर आंसर करता हूँ, क्योंकि आपका क्योंकि अगर आप उस बात को नहीं कैच कर पाए तो बहुत लोग नहीं कैच कर पाए होंगे। मैं फिर से बोलता हूँ, जो इंसल्टिंग फैक्टर है, चाहे वो दूध, दही, घी, पनीर, मांस, मछली, अंडा, मुर्गी और ग्लूटेन, इतना हमें पता है कि ये है, राइट? ये जब अंदर गए तो क्या होता है, इंटेस्टाइन का लेयर जो है सिंगल लेयर्ड है, एक सेल का लेयर है वो, मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन। आपका आपका स्किन 7 लेयर्ड है, 7 लेयर्स है इसके, है ना, तब जाके आप अंदर पहुंचते हो। लेकिन इंटेस्टाइन एक सिंगल सेल का लेयर है जो नॉर्मली आंख से नहीं दिखेगा, वो माइक्रोस्कोप में दिखेगा, सिंगल सेल लेयर्ड है। तो दो सेल्स एक दूसरे को अपोज, इस तरफ से खाना आ रहा है, इस तरफ ब्लड है, अंदर से खाना आ रहा है। अगर ये दो सेल के बीच में
ये डेस्मोसाइट्स होते हैं जो होल्ड करके रखते हैं इसको। होता क्या है कि ये दो सेल के बीच में एक गैप आ जाता है, जब आप इस टाइप के फूड्स खाने लगते हैं गैप आ जाता है। ये आप अगर आएंगे हिम्स हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल एंड इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीग्रल मेडिकल साइंसेज चंडीगढ़, डेरा बसी में हॉस्पिटल है ऑन द मेन हाईवे, अगर आप आते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारे कैंसर पेशेंट मिलेंगे, एंड स्टेज कैंसर पेशेंट मिलेंगे। एंड सिर्फ फर्क ये देखेंगे, व्हेन यू कंपेयर दीज पेशेंट्स विद द पेशेंट इन अदर हॉस्पिटल ऑफ सिमिलर काइंड, फर्क ये देखेंगे कि ये कंफर्टेबल है। दूसरा फर्क ये देखेंगे कि ये आपको लगेगा नहीं कि ये पेशेंट हैं, वो दर्द रहित हैं। कि शुगर बीपी सिर्फ 7 दिन में बिना 1 रुपए की दवाई के 90% लोगों का यहाँ हिम्स हॉस्पिटल चंडीगढ़ में भर्ती होकर खाने पीने को ठीक करके रिवर्स किया जा सकता है, सैकड़ों पेशेंट हो चुके हैं। अगर जुबान पे लगाम है तो 3 लोगों से वास्ता नहीं पड़ेगा आपका, खाने के लिए है तो डॉक्टर से वास्ता नहीं पड़ेगा, बोलने के लिए है तो पुलिस और वकील से वास्ता नहीं पड़ेगा, और प्रोफेशनली इन 3ों से वास्ता ना पड़े तो ज़्यादा अच्छा है। दूसरा, दुनिया की कोई भी ऐसी बीमारी नहीं है जो खाने पीने से हो नहीं जाती है और फिर रेगुलेट नहीं हो सकती है, तो ये दोनों बातें वैसे ही चलती हैं। 5 पिलर्स हैं हमारे, 5 पिलर्स, डाइट, मेडिसिनल प्लांट्स, फिजिकल एक्सरसाइज या फिजिकल वर्क, माइंड मैनेजमेंट और टेकिंग द हेल्प ऑफ वेरियस पैथीज, ऑल द पैथीज। तो ये हम 5 पिलर्स पे काम करते हैं। जब हम इन 5 पिलर्स पे काम करते हैं तो बॉडी अंदर से जब हील होने लगती है तो थायराइड की समस्या जो अपने आप ही ठीक होने लगती है। चंडीगढ़ में भारत का पहला इंटीग्रेटेड मेडिकल साइंसेज का हॉस्पिटल शुरू किया गया है जिसका नाम हिम्स रखा गया है, हॉस्पिटल एंड इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीग्रेटेड मेडिकल साइंसेज, जहां एलोपैथी, आयुर्वेद, होम्योपैथी, नेचुरोपैथी सब एक ही साथ पेशेंट को ठीक करने के उद्देश्य से काम करती हैं सारी पैथी। इसमें डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी, डॉक्टर अमर सिंह आजाद, डॉक्टर अवधेश पांडे, आचार्य मनीष, डॉक्टर खादर फली और इन सब की पूरी नॉलेज, ट्रेनिंग और एजुकेशन को यूज किया जा रहा है। लीवर फेल हो, किडनी खराब हो, हार्ट की प्रॉब्लम हो, जोड़ों का दर्द हो, ऑटो इम्यून डिजीज हो, स्टेज 4 कैंसर हो, कोई भी ऐसी बीमारी जो डॉक्टर ने आपको लाइलाज बताई हो या आपको कोई ऑपरेशन बताया हो, तो आप हिम्स हॉस्पिटल हिम्स में संपर्क कर सकते हैं और बीमारी की जड़ पर काम कर सकते हैं। रहना, खाना, पीना सब अरेंजमेंट है। अभी भारत में पटियाला में, जीरकपुर, चंडीगढ़, डेरा बस्सी और दिल्ली में 14 क्लिनिक शुरू हो चुके हैं जहां पर सिर्फ खाना पीना और लाइफस्टाइल को ठीक करके बीमारियों को रिवर्स करना सिखाया जाता है। और एक हॉस्पिटल डेरा बस्सी जो चंडीगढ़ में है वो शुरू हो चुका है, ये सब हिम्स के नाम से काम कर रहे हैं। तो अगर आप भी किसी गंभीर बीमारी से परेशान है तो जल्द संपर्क करें हिम्स हॉस्पिटल चंडीगढ़ में। तो डायरेक्टली ये फूड जो है बिना डाइजेस्ट हुए ये ब्लड स्ट्रीम में पहुंच जाता है और डायरेक्टली बिना डाइजेस्ट हुए, इसी को लीकी गट कहते हैं, तो बिना डाइजेस्ट हुए ये फूड पहुंच गया और ब्लड स्ट्रीम में पहुंच गया, ब्लड से कॉन्टेक्ट में आ गया। तो ब्लड ने सोचा कि ये तो मैं जानता ही नहीं हूं, ये कौन आ गया, इसके अगेंस्ट में एंटीबॉडी बनाओ, और तब हमें एलर्जी होने लगता है। इसी को एलर्जी कहते हैं। अगर वो जो चीज एंटर कर गया लीकी गट से, अगर वो चीज स्किन में डिपॉजिट हो गया तो हम उसको स्किन एलर्जी बोलते हैं। अगर वो चीज थायराइड में डिपॉजिट हो गया तो हम हैशिमोटो थायराइडाइटिस बोलते हैं। अगर वो लंग्स में डिपॉजिट हो गया तो हम ब्रोंकियल अस्थमा बोलते हैं। अगर वो जॉइंट्स में हो गया तो रिमेटॉइड आर्थराइटिस बोलते हैं। अगर ब्रेन में हो गया तो मल्टीपल स्क्लेरोसिस बोलते हैं। हम सिर्फ नाम अलग अलग देते हैं, पैथोलॉजी सेम है। अगर इसको थोड़ा सा रिफाइंड करके बोला जाए, मैं पब्लिक की तरफ से जो मैं समझ पाया हूँ, लीकी गट से बिना पचे खाना अंदर चला गया ब्लड में, जिस पार्ट में जाके वो डिपॉजिट होता है और जिस पार्ट में जाके हमारा इम्यून सिस्टम अटैक करता है, उस पार्ट में वो वाली बीमारी बन जाती नहीं, इम्यून सिस्टम वहीं अटैक करता है।
वहीं पे इंटेस्टिन में ही अटैक करता है। ओके, अगर वो एंटीजन है जो जहर है, समझ लीजिए जो एलर्जन है, जो एलर्जी कॉज कर रहा है वो एलर्जन है, एंटीजन है वो। अगर वो एंटीजन वहीं पर इंटेस्टिन में ही एंटीबॉडी आ जाता है, वहीं पे मार देता है उसको, वहीं पे कॉम्प्लेक्स एंटीजन एंटीबॉडी ये मारपीट चलती है। बिल्कुल बिल्कुल। अब बॉडी को इसको कहीं ना कहीं जमा करना है ताकि ये मारपीट चलती रहे, अल्टीमेटली एंटीजन को हरा दिया जाए। तो ये अगर ये अगर थायराइड में डिपॉजिट हो गया तो हम हैशिमोटो थायराइडिस कहते हैं। अगर यही जो इंटेस्टीन से चला लीकी गट से अगर वो लंग्स में हो गया तो हम उसको ब्रोंकियल अस्थमा बोलते हैं। अगर वो ब्रेन में चला तो मल्टीपल स्क्लेरोसिस ये बोलते हैं। अगर जॉइंट्स में गया तो हम उसको रिमेटॉइड आर्थराइटिस या सीरो नेगेटिव आर्थ्रोपैथी कहते हैं। अगर स्किन में ऐसे ऐसे करके आ गया तो सोरियासिस कहते हैं। वही चीजें हैं, ये वही लीकी गट का परिणाम है। चाहे हम जो भी नाम ले लें, अगर हम लीकी गट ठीक कर दें तो ये सभी चीजें टारगेट ऑर्गन्स सबके लिए अलग अलग दवा की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो अपने आप ठीक हो जाएगा। इसीलिए लोग बोलते हैं थायराइड का प्रॉब्लम ठीक हो सकता है, मैं बोलता हूँ 100% ठीक हो सकता है। प्रॉब्लम क्या है कि वो एक धारणा बनी हुई कि जिंदगी भर दवा खानी पड़ेगी, नहीं, आप उसका ऑटो इम्यून स्टेटस ठीक कर दो वो ठीक हो जाएगा, उसको जिंदगी भर दवा नहीं खानी पड़ेगी। और ये बेचारे लोग जिंदगी भर थायराइड का दवा खा रहे हैं, थोड़े दिन बाद वो हार्मोन है, आपने दूध में भी हार्मोन लिया, आपने इसमें भी हार्मोन लिया, आप हार्मोन लिए जा रहे हैं, थोड़े दिन में हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है उनको, बिकॉज ऑफ दिस हार्मोनल इम्बैलेंस। और वो ऑस्टियोपोरोसिस क्यों हुआ? क्योंकि हम थायराइड की दवा ले रहे थे। थायराइड की दवा क्यों हुआ? क्योंकि हम दूध पी रहे थे। क्योंकि दूध क्यों पी रहे थे? क्योंकि हमारी माता ने कहा है कि दूध पीना सबसे अच्छी बात है। ये टाइम बीत गया। आप देखिए, मैं इसके अगेंस्ट में नहीं हूं, लेकिन वो समय दूसरा था। 40 साल पहले जो गेहूं था 40 साल पहले, वो लीकी गट कॉज नहीं करता था, ये जीएमओ कॉज करते हैं। तो अगर आपने सेंटिमेंट्स अटैच कर लिए, पंजाब में अगर किसी को बोलो कि रोटी छोड़ दो तो उनको लगता है हुक्का पानी बंद कर दिया उनका। बात यह है कि वो तो पंजाब के इतने प्यारे लोग हैं, मेरे फ्रेंड्स कहीं बाहर भी हम जाते हैं तो डोसा भी खाते हैं तो घर में फोन करके बोलते हैं कि रोटी राटी खा ली। मेरे कहने का मतलब समझिए, रोटी से हम कैसे जुड़े हुए हैं, बहुत अच्छी बात है, जुड़ना भी चाहिए, लेकिन वो रोटी भी इस लायक होना चाहिए कि आप उससे जुड़े रहे। सही बात। आज वो रोटी इस लायक है ही नहीं। सही है, सही है, सही। तो एक बात बताइए डॉक्टर पांडे, कि आपने ये बोला कि लीकी गट कैसे होता है, मतलब ये उसमें से निकल गया फूड। मैं फिर उसी बात को थोड़ा सा दर्शकों तक, मैं चाहता हूँ कैसे उसके दिमाग में घुसे कि क्या कर रहे हैं, हमें हो क्या रहा, क्योंकि निकालना है हमें ये, वो चीज आप जो बोल रहे हैं उसको बंद करना है, तो साइंटिफिकली उसको बताकर उसको वो खुद छोड़ जाएंगे वो। अब वो मैं आपको फिर से बताता हूं, मैं सारी मैं आ रहा हूं, यहां से निकला वो लीकी गट से निकला, वही फाइट शुरू हो गया जो अपना एंटीबॉडीज के साथ और दूसरे वो इम्यून सिस्टम के साथ, वही फाइट शुरू हुआ। अब वो लड़ते लड़ते बॉडी उसको डिपॉजिट कराना चाहती है, लड़ते लड़ते जिस पार्ट में पहुंच के वो डिपॉजिट होता है, फिर उस पार्ट की बीमारी होती है। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ। जी जी, क्योंकि वो शो अप करेगा ना। आप देखें, फिर से याद दिलाऊं मैं आपको, इम्यून सिस्टम 20% स्किन और बाकी सब चीजों में है, 80% इंटेस्टाइन्स में होता है। 80% इम्यून सिस्टम इंटेस्टाइन्स में होता है। बिल्कुल। अगर आपने कोई एलर्जन लिया जो लीकी गट कॉज किया, तो ये एलर्जन सीधा ब्लड स्ट्रीम में आ गया बिना डाइजेस्ट हुए। वो सेल के अंदर जाता तो डाइजेस्ट होता, एसिमिलेट होता, ब्रेकअप होता, उसका वो सारा कुछ हो जाता। ये लीकी गट के चलते
सीधा ब्लड स्ट्रीम में आ गया और ब्लड स्ट्रीम में इसको अटैक किया गया। इस एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स को जहां पर ये डिपॉजिट हुआ वो ऑर्गन डिजीज हो जाता है। बिल्कुल यही मैं पूछ रहा हूं। अगर थायराइड में हुआ तो हैशिमोटो थायराइडाइटिस हो गया, जॉइंट में हुआ तो रिमेटॉइड आर्थराइटिस हो गया। इसके लिए जॉइंट रिप्लेस करते हैं हम, अगर हम लीकी गट ही ठीक कर लेते तो जॉइंट रिप्लेस करने की जरूरत नहीं पड़ती। ये बात हमें ये बात समझना पड़ेगा, अभी ये बात हमें समझ आई। लेकिन ये बात, यहाँ एक सवाल ये पैदा होता है कि सबसे ज्यादा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर के डिजीजेज जो है वो सबसे ज्यादा कौन सी हो रही, सबसे ज्यादा वो जो एलर्जन जो है वो जाके कहाँ डिपॉजिट हो रहा है, ये सवाल ये पैदा हो रहा है। थायराइड सबसे ज्यादा। आप देखिए 2000 तक थायराइड के मरीज मिलते नहीं थे। हम जब एग्जाम दे रहे थे तो हमें हाइपोथायराइड का मरीज ढूंढने के लिए लगाया गया था कि भाई आप ढूंढ के लाओ, इसी पे आपका टेस्ट होना है। हमें मिला ही नहीं। तो ये जो कुछ भी हो रहा है ये जीएमओ के चलते हो रहा है, जो जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड है उसके चलते सबसे ज्यादा था। आज हर तीसरी लेडी को थायराइड का प्रॉब्लम है। बिल्कुल, हर तीसरी लेडी अपने मन में सोचती है कि मेरे तो सासू माँ जो है वो तो इतना ही खाते थे, वो तो बड़े स्लिम है, मैं क्यों मोटी होती जा रही हूँ, मेरे में कोई प्रॉब्लम नहीं। ये फूड में प्रॉब्लम है, आप में कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम उस फूड में है। तो वो आइडेंटिफाई करना जरूरी है। अच्छा आप थोड़ा सा ये भी बता दीजिए, अब थोड़ा सा ये भी बता दीजिए कि जब थायराइड होता है, क्योंकि थायराइड सबसे ज्यादा थायराइड की डिजीज हो रही है, जब थायराइड होता है तब आगे क्या होता है, थायराइड क्या करता है? थायराइड आपको सबसे पहले लेथार्जी कराएगा, कुछ भी करने का मन नहीं करेगा, सुबह उठने का मन नहीं करेगा, कोई काम करने का मन नहीं करेगा, चिड़चिड़ा रहेगा आदमी। और वाइफ हस्बैंड के झगड़े में जो मैं आज देख रहा हूं, और मैं ये जानता हूं कि बहुत बार उसका प्रॉब्लम नहीं है, उन दोनों के रिलेशनशिप में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, वाइफ के थायराइड में प्रॉब्लम है। अगर उसको ठीक कर दिया जाता तो शायद उनका झगड़ा ही ना होता, बात डिवोर्स तक ना पहुंचती, या ये स्थितियां आती ही नहीं। तो इन सभी बातों के लिए कमिंग बैक टू वन स्क्वायर वन, जहां से हमने शुरू किया था कि अगर जुबान पे लगाम होती तो कुछ भी ना होता। जी जी जी, ये कुछ भी ना होती, तो ये मैं कहना चाहता हूं। अच्छा अब आए हम लोग कि हमने ये तो बता दिया कि कैसे कैसे क्या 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 हम कर रहे हैं और उससे क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, क्योंकि रूमेटॉइड आर्थराइटिस भी इसमें एक आता है और वो क्योरेबल है। ये सभी ऑटो इम्यून डिजीजेस मैं रिपीट करके बोल रहा हूँ, ऐसा कोई ऑटो इम्यून डिजीज नहीं है जो क्योरेबल नहीं है, पूरा क्योरेबल है, लेकिन उसका रास्ता दवा का रास्ता नहीं है। उसका रास्ता बहुत सी चीजों को छोड़ के आप कुछ चीजें जो चीजें बोली जाए वो आप खाते रहो, आप रिवर्स कर दोगे ऑटो इम्यून डिजीज। मैं आपको बताऊं कुलवंत जी, हमारे पास तो स्टेज 4 कैंसर के भी पेशेंट्स आते हैं जो डिफिकल्ट पेशेंट्स होते हैं, उनको ऑटो इम्यून डिजीज भी है, उनको डायबिटीज भी है, उनका किडनी भी फेल कर गया है, उनका हार्ट भी फेल कर रहा है, लीवर भी फेल कर गया है, कई तरह के प्रॉब्लम्स हैं। उन सभी को झेलते झेलते टाइम लगता है, लेकिन कोई ऑटो इम्यून डिजीज का पेशेंट आता है, हम अंदर से बड़े खुश होते हैं। हम जानते हैं कि ये 100% हम ठीक कर पाएंगे। क्या बात है, 100% कहीं कोई डाउट कोई संशय नहीं है इसमें, ऑटो इम्यून डिजीज वी कैन क्योर। क्या बात है। तो ये बात अब ये भी बता दीजिए कि जब ये हर बार आपसे दर्शक कुछ ना कुछ जो है नए की उम्मीद लेके आते हैं, कि आपने कुछ ऐसा बताया जिसे, जैसे आपने माइक्रोबायोम की बात की, जैसे आपने बेगस नर्व की बात की, जैसे आपने हल्दी और काली मिर्ची की बात की, और उठक बैठक लगाने वाली वो बात की कि उसको बेगस नर्व कैसे साध लेना है। कुछ ऐसा जो लीकी गट और इसके ऑटोइम्यून डिसऑर्डर को, कुछ ऐसा जो उपाय जो बड़ा आसान हो और वो घर पे बैठे भी बंदा कर सकता हो,
तीन बार हल्दी पी लीजिए, तीन बार हल्दी और हल्दी उसमें काली मिर्च डाल के तीन बार सुबह दोपहर शाम पी लीजिए। कम से कम जिन लोगों को थायराइड का, जॉइंट्स का, ये सब का जो ऑटो इम्यून डिजीज है, 60% फर्क तो सिर्फ हल्दी पी के आ जाएगा। हल्दी कितनी लेनी, क्योंकि हल्दी जो है वो एक चम्मच आप नहीं डॉक्टर साहब, ऐसा है टी स्पून चम्मच एक टीस्पून हल्दी और एक चुटकी काली मिर्च, बस पानी डालिए और पी जाइए उसको, तीन बार पीजिए, 60% आप अपना ऑटो इम्यून डिजीज रिवर्स कर पाएंगे सिर्फ इतना ही करने से। सर पता क्या है, मैं 60% बोल रहा हूँ, 50% नहीं बोल रहा हूँ, 50% नहीं बोल रहा हूँ, मैं 60% बोल रहा हूँ, क्योंकि कई लोगों का 90% रिवर्स होगा। मैं ये बोल रहा हूँ कि बहुत सारे दर्शकों से हमने जब पहले वीडियो बनाई थी तब वो काली मिर्च और हल्दी वाली बात हमने की थी, तो बहुत सारे दर्शकों को मेरे पास फोन आए थे, उसमें कमेंट्स भी आए थे कि हल्दी हमने शुरू की है, हल्दी से हमें बहुत सारी गर्मी हुई है बॉडी के अंदर, क्योंकि हल्दी लूज मोशन होगा, गर्मी नहीं है, नहीं गर्मी नहीं है, वो सिर में भी गर्मी चढ़ती है और बॉडी के अंदर भी जो गर्मी पैदा होती है और कई चीजें इसमें बॉडी जो है वो रिएक्ट करती, उल्टा रिएक्ट करती है। मैं अब आपको बताना चाहूंगा जी उन दर्शकों के लिए जिन्होंने ये बात बोली है जी। मैं तो हल्दी और काली मिर्च बड़े सालों से बोल रहा हूं, इस बार का नोबेल प्राइज मेडिसिन में किस बात के लिए मिला है, जाके गूगल में सर्च कर लीजिएगा, जो मिर्च है, मिर्च में पेपराजीन है, पेपर में पेपराजीन होता है, पेपराजीन इज अ टैक्टाइल हीट रिसेप्टर, वो क्या करता है, हीट से कई टॉक्सिन्स को बॉडी के बाहर एक्सपेल कर देता है, आप निकाल देते हैं। आप नहीं चाहते हैं कि आपके टॉक्सिन्स निकले, क्योंकि टॉक्सिन्स रहेंगे तो सिर्फ यही नहीं, कैंसर भी की भी संभावना रहती है, अगर टॉक्सिन्स निकल गए तो कैंसर से भी बच सकता है आदमी। तो जो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम, अगर हल्दी से किसी को प्रॉब्लम है, मैं ये नहीं मानता हूं, पहली बात तो अगर किसी को है भी तो वाहेगुरु का नाम लेके और भगवान शंकर का नाम लेके आप हल्दी पीजिए, वो प्रॉब्लम हल्दी में नहीं है, आप में है, और वो हल्दी निकाल रही है, उसको निकालने दीजिए, उसको थोड़ा पेशेंस रखें, लूज मोशन आएगा। लूज मोशन में क्या हो रहा है, लूज मोशन में आपका एसिड निकल रहा है बॉडी से, आपके बॉडी से एसिड निकल रहा है, और एसिड निकल गया, बॉडी अल्कलाइन हो गई तो हेल्दी हो गई, हमें ये बात समझना पड़ेगा एक्चुअली। अब जैसे दो बार से ज्यादा किसी को मोशन होता है तो डॉक्टर के पास पहुंच जाते हैं कि मेरे को दो बार, सोचने वाली बात है कि हम एनिमल किंगडम से आए हैं, हम सब गांव देहात से आए हैं, आपने गांव देहात में देखा होगा गाय कितनी बार मल करती है, भैंस कितनी बार करती है, अगर 20 बार भैंस के लिए नॉर्मल है तो दो बार आपके लिए एब नॉर्मल कैसे हो गया, अगर दो से तीन बार भी हो गया तो इसमें डॉक्टर के पास भागने वाली कौन सी बात है, थोड़ा एक्सेस पानी पी लीजिए, चार बार भी हो गया तो क्या प्रॉब्लम है उसमें, लूज मोशन भी आ गया तो लूज मोशन रुकवाने के लिए पहुंच जाते हैं हम, लूज मोशन बॉडी के लिए अच्छा है, वो एसिड निकल रहा है, तो हमें ना ये बातें समझनी पड़ी, हम ठीक उल्टा कर रहे हैं, जो करना चाहिए उसके ठीक उल्टा कर रहे हैं। ठीक है, एक तो हो गया हल्दी और काली मिर्च वाला, ये तो है ये तो हमने पहले भी बताया। एक मैंने सुना था कि जो साग होता है, चौलाई का साग होता है, उससे भी जो है वो लीकी गट की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होती है, क्या कुछ ऐसा भी है? मैं इसमें कमेंट इसलिए नहीं करना चाहूंगा कि मेरे को फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन साइंटिफिकली इसका नहीं है, तो मैं ना हाँ बोल पाऊंगा, मैं ना बोल पाऊंगा, लेकिन मैं चेक जरूर करूंगा।
लेकिन मेरे नॉलेज में ये नहीं है। लेकिन लीकी गट रोकने का बहुत अच्छा उपाय ये है कि आपको रोकने की जरूरत नहीं है, बॉडी खुद ही रोकेगी। आप इंसल्ट तो बंद कर दीजिए, जिस चीज से वो हो रहा है वो बंद कर दीजिए, बॉडी अपने आप कर लेगी। किसी किसी के बॉडी को किसी के सहारे की जरूरत नहीं है, बॉडी खुद ही सक्षम है ये काम करने के लिए। तो लेकिन हल्दी के अलावा भी क्या कुछ है ऐसा जिससे हम लीकी गट या दूसरी कोई चीज जैसे ऑटोइम्यून डिसऑर्डर को ठीक कर सकते हैं? हाँ, एक डैप्टी है, वो हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि वो जन जन तक पहुंचे। जो आप पीते रहते हैं जब आप होता है तो आप पीते रहते हैं? हाँ, जी जी। तो ये जैसे ही लोग ये पिएंगे, अगर कोई गलती से कुछ, क्योंकि लीकी गट सबको हो सकता है, तो उसको वो जो नहीं जानते हुए जो मिस्टेक होता है उसको भगवान भी माफ कर देता है, इम्यून सिस्टम भी माफ कर देता है। इसलिए अगर कुछ ऐसी बात हो भी गई है तो कुछ चीजें जो प्रोटेक्टिव है वो आप पीते रहें, चीजें ठीक चलेंगी। तो ये तो हो गया कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जो है वो कैसे होता है, किस तरीके से बॉडी के अंदर जो है वो बॉडी रिएक्ट करती है, बुरी तरह से रिएक्ट करती है, और वो जैसे लड़ाई करते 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 वो जो डिपॉजिट हो जाता है जाके जिस पार्ट में, उस पार्ट की जो है वो डिजीज पैदा हो जाती है। तो जो तरीके आपने बताए, अगर खाना पीना भी चेंज कर लिया, हल्दी वाला भी कर लिया, डैप टी भी अगर आपने बोला वो यूज करनी शुरू कर दी, या कुछ एक दो चीज जो आप और बताएंगे उस पर शुरू कर दे, तो कितनी देर में? और हाँ, एक चीज जो रह गई, सबसे ढीठ लीकी गट की बीमारी, सबसे ढीठ बीमारी कौन सी जो जल्दी जल्दी? ALS। ये क्या होता है? एमायोट्रॉपिक लैटरल स्क्लेरोसिस। जिस बीमारी से ग्रसित बहुत से लोग हैं अमेरिका में, जिस बीमारी से आइंस्टाइन के साथ ही काम करने वाले स्टीफन हॉकिंग, जो दुनिया के सबसे बड़े साइंटिस्ट थे, अभी डेथ हुआ उनका, उनको ALS था, एमायोट्रॉपिक लैटरल स्क्लेरोसिस था। ऑटोमोटर डिजीज भी बोलते हैं उसको, है ना? ऑटो इम्यून डिजीज है ये। और पूरे अमेरिका और इंग्लैंड के डॉक्टर्स लगे रहे, उनको ठीक नहीं कर पाए। मुझे कई बार उन ऑक्सफोर्ड में थे वो, इसलिए इंग्लैंड में मेरे कई फ्रेंड्स हैं, मैंने कई बार उनको कांटेक्ट करने का ट्राई किया। वो कन्विंस भी थे, लेकिन वो बोलते थे कि यहाँ पे सिस्टम ऐसा है कि हम जो प्रोटोकॉल है उसके अगेंस्ट में जा नहीं सकते। स्टीफन हॉकिंग की बात कर रहे हैं आप? हाँ, स्टीफन हॉकिंग के टाइम पे भी मेरे कई फ्रेंड्स इंग्लैंड में हैं, जो डॉक्टर्स हैं, जो ऑक्सफोर्ड में हैं। आपकी बात हुई उनसे, स्टीफन हॉकिंग से? जी नहीं, स्टीफन हॉकिंग से नहीं हुई। मैंने वैसे उनको बात किया, एक मेरा फ्रेंड है डॉक्टर सम्राट रॉय चौधरी, तो सम्राट को बोला मैंने कि आप क्यों नहीं बोलते हो कि नहीं ये, मतलब ये क्योरेबल है और आप इस रास्ते क्यों नहीं चलते हो? उसने बोला कि ये वर्ल्ड वाइड प्रोटोकॉल नहीं है और हम प्रोटोकॉल तोड़ नहीं सकते हैं। मतलब ये सब चीजें ड्रग कंपनीज ने या मतलब जो भी लोगों ने ऐसे बना दिया है कि आप इसके बियॉन्ड जा ही नहीं सकते। ये प्रॉब्लम है। इसीलिए आपके माध्यम से अगर हम पब्लिक को एडुकेट कर पाए और वो अपने घर में ठीक हो पाए तो देश का भला होगा। तो जो अभी आपने, मैं सवाल मेरा अधूरा रह गया था कि आपका सारा प्रोटोकॉल उन्होंने फॉलो कर लिया, जो आपने बताया उसको फॉलो कर लिया, तो विद इन हाउ मच टाइम जो है वो ऑटोइम्यून डिसऑर्डर? तीन महीने में दे विल रिवर्स। 3 महीने में जो है वो रूमेटॉइड आर्थराइटिस भी चला जाएगा, 3 महीने में लूपस भी चला जाएगा, 3 महीने में एलर्जी भी चली जाएगा। क्या आप श्योर है इससे? बिल्कुल। तो आपको कांटेक्ट करने वाले दुनिया का अंबार लग जाएगा, ये देख लीजिए, क्योंकि बहुत सारी दुनिया जो है वो आपको दे मोस्ट वेलकम। मैं अगर किसी को हेल्प कर पाऊं इससे, मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझूंगा।
अगर आप अपना नंबर आप खुद बताएंगे या मैं दूं पब्लिक को? आप ही दे दें। मैं आपका नंबर जो है वो स्क्रीन पे फ्लैश करने वाला हूं। पहले भी मैंने फ्लैश किया है आपका नंबर, अभी फिर फ्लैश करूंगा। तो वो नंबर जो है वो दर्शकों से गुजारिश होगी कि अगर आप डॉक्टर अवधेश पांडे से कांटेक्ट करना चाहते हैं तो बहुत सारे लोग व्हाट्सएप मैसेज करें, उस पे व्हाट्सएप मैसेज करें। इतने कॉल्स मैं ले नहीं पाता हूँ, कई कॉल्स नहीं ले पाता हूँ। जैसे आपसे बात कर रहा था बीच में भी कॉल्स आ रहे थे, तो वो व्हाट्सएप मैसेज करें और वो व्हाट्सएप आप मैसेज में रिस्पांस जरूर जाएगा उसमें। जी जी जी। तो मुझे लगता है कि ये एक बड़ा रेवोल्यूशन होगा। आपने बोला कि 3 महीने में ऑटो इम्यून डिसऑर्डर आप डेफिनेटली ठीक कर देंगे, बहुत बड़ी बात है। और मुझे लगता है कि जो दर्शक हार के बैठे हुए हैं, सालों साल से इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, उनका वो प्रॉब्लम सॉल्व होने वाला है। तो जाते जाते कुछ हर बार की तरह कुछ टिप ऑफ द इंटरव्यू देना चाहेंगे इसमें ऑटोइम्यून डिसऑर्डर में? टिप ऑफ द इंटरव्यू में फिर से एक बार आई रेटरेट, जुबान पे अगर लगाम है तो 3 लोगों से वास्ता कभी नहीं पड़ेगा। खाने के लिए है तो डॉक्टर से नहीं पड़ेगा, बोलने के लिए है तो पुलिस और वकील से नहीं पड़ेगा, और इन 3 से वास्ता जिंदगी में प्रोफेशनली ना ही पड़े तो ज्यादा अच्छा है। घर के घर, गांव के गांव बिक जाते हैं। इसलिए अगर आप घर बैठ के हेल्दी हो सकते हैं तो जरूर होइए। बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने बेशकीमती जानकारी हमारे दर्शकों के साथ साझा की है। और मुझे लगता है कि जो जानकारी आपने बताई है उसमें कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो आपके बताए हुए प्रोटोकॉल को, आपके बताए हुए मार्गदर्शन को फॉलो नहीं करेगा। और अगर वो ऐसा करते हैं तो आपके सामने कुछ ही दिनों, और मैं उन लोगों की इंटरव्यू करके लाऊंगा जो लोग, मेरा उनसे वादा है कि अगर डॉक्टर साहब के बताए हुए प्रोटोकॉल को अगर वो फॉलो करते हैं, अगर वो ठीक होते हैं, वो मेरे से कॉन्टैक्ट करें, मैं उनकी इंटरव्यू जो है पब्लिक तक पहुँचाऊंगा ताकि ये पता चल सके कि डॉक्टर साहब ने जो बताया उनको घर बैठे ही उसका उनको फायदा हुआ और वो ठीक हुए, तब क्या ताकि लोगों के सामने एक उदाहरण पेश की जा सके कि जो लोग वर्ल्ड वाइड जो है वो ये बोलते हैं कि हम लोग मजबूरी है, हम लोग ठीक नहीं कर सकते, लेकिन हम बोल भी नहीं सकते इनके खिलाफ, तो ये एक बड़ा रेवोल्यूशन होगा, चेंज आएगा और लोग जो है वो घर बैठे ठीक होंगे, मर नहीं जाएंगे और सारी जिंदगी दुखी नहीं होंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। तो इसन डॉक्टर अवधेश पांडे, तुसी देखिया भी अजिही वार्तालाप, अजिही गलबात, अजिहा तरीका, अजिहे नुस्खे जड़े ने वो साडे सामने रखे ने इन्होंने कि जेडे दिमाग दंग रह जांदा है और दिमाग की जिहड़ी बत्ती है वो जग जाती है कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर किदां हुंदा। स्पैशलाइजेशन के जमाने दे विच हार्ट के स्पैशलिस्ट वक्रे ने, गायनी के स्पैशलिस्ट वक्रे ने, हड्डियां के स्पैशलिस्ट वक्रे ने, छाती दे स्पैशलिस्ट वक्रे ने, हर तरह के स्पैशलिस्ट ने, लेकिन जदों ये स्पैशलिस्ट का जमाना आता है तो जिहड़ी बीमारी जिस अंग की होंदी है उस बीमारी नू जदों बंदा वो गल करता है तो वह उस बीमारी के डॉक्टर को जाता है। ये नहीं पता होंदा कि वह बीमारी जिहड़ी आ वह ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है तो वह करके ये सारा प्रॉब्लम आई हुई है, वह एक पर्टिकुलर बीमारी नू ठीक करा के हल करता है, लेकिन वह बीमारी पिछों ठीक होकर फिर दोबारा आता है। तो तुहानू इह गलबात किवें लगी, अपनी राय सानू साडे कमेंट बॉक्स जरूर देना। डॉक्टर पांडे बोल रहा हूं जी, आपका फोन आया, वीडियो वधिया लगी है तो इसनू वध तो वध शेयर कर दिओ, साडे चैनल नू लाइक ते सबसक्राइब करना ना भुल्लिओ। अगली बार फिर हाजिर होवांगे एक नवे मुद्दे, एक नवे मेहमान दे नाल, उदों तक मैनू दे इजाजत, धन्यवाद।